पैक है फुल फुल पैक है। अब खोलना सही कर देख लें पहले, सही आ रही है ना? बेहतरीन है बस। क्लियर आ रहा है, क्लियर है। हाँ जी, बस फुल पैक्ड है। यही तसल्ली करनी सी। अल्फा रेयर डॉट्स 5000। कलर केड़ा है? कलर ब्लैक ही होना है। हाँ ब्लैक है। ऐसे ब्लेड ही ले लेते हैं। ब्लेड है ना, मेरे हाथ में था। थोड़ा करीब कर लो। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। शाइनिंग। बैटरी एंड है शायद। हाँ जी, नहीं है। हाँ जी, माशाल्लाह। इंडिकेटर वर्क कर रहे। चार्जर दिख रहा है। केबल केबल नीचे, केबल चार्जिंग केबल नहीं है। इसके अंदर होगी। नहीं है। ये सर नहीं खुलता। सिर्फ का मैसेज आ रहा। आने दो। चार्जिंग केबल मिसिंग है। कॉल करें। खाली जी, खाली खाली। इधर लिखी हुई है कि चार्जिंग केबल इसमें है लेकिन अवेलेबल नहीं है इसमें। जी जी, ठीक है ना। थोड़ा सा नीचे। चार्जिंग केबल 1 पीस अनअवेलेबल।